पठान मोहम्मद सफ़ी खान, आप हैं? पीछे है ना? ठीक है ठीक है। आपका सीए, कैंसर, रेक्टम, लिवर, ये सब के पेशेंट हैं। मतलब जब मैं बोल रहा हूँ कैंसर, सीए, रेक्टम, तो वो उस जो लिखा के लाए थे, मेरे हिसाब से नहीं, ठीक है ना। तो अभी इनकी जो मुख्य प्रॉब्लम है वो उनमें रिलीफ इन कफ, कफ का जो प्रॉब्लम उनमें रिलीफ मिला है। दवाई डायबिटीज़ की छूट गई है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब आए थे दवाई के साथ तब इनका ब्लड शुगर 164 था, और अब बिना दवाई के उनका ब्लड शुगर 162, लगभग सेम ही है। तो दवाई तो, ब्लड शुगर तो सेम ही रहा, दवाई बीच में से गायब हो गया। अभी भी दवाई ले रहे हैं, लेकिन आपका दवाई का नाम क्या है? फूड एज मेडिसिन, टाइम एज मेडिसिन, 0 वोल्ट मेडिसिन। दवाई अभी चालू है लेकिन किसी और फॉर्म में चालू है। तो चलो, अच्छा हो गया।